मुट्ठी भर के ऊपर कंकर फेंके तो ऊपर से फूल नहीं गिरेंगे, कंकर गिरेंगे। और मुट्ठी भर के फूल की पत्तियां फेंके तो ऊपर से फिर फूल ही तो गिरेंगे। आमालकुम उम्मालकुम, जैसे तुम्हारे अमाल होंगे वैसे बादशाह होंगे। आमालकुम अहवालकुम, जैसे तुम्हारे अमाल होंगे हम वैसे हाल लाएंगे, वैसे निज़ाम आलम को लाएंगे। सुने दुआ को, वक्फिनी बिहलालिका अन हरामिका व अगननी बिफज़लिका अम्मन सिवा। इसको दिन देखे ना रात, सुबह देखे ना शाम, हर हालत में पागल होके पढ़े।